अस्सलामुअलैकुम। हेड तोसा बैराज की मौजूदा हालत आपको दिखाई जा रही है। 5 लाख क्यूसिक से ज़्यादा का रेला पानी आ रहा है इसके अंदर। इसके अलावा लिया, कोटदू, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खान को हाई अलर्ट कर दिया गया है। 24 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह पाक खैर आफियत वाला मामला फरमाए। कोटदू की तमाम आवाम से दुआओं की दरख्वास्त। इसके अलावा सुबह कोटदू सिटी के अंदर बारिश होने की वजह से इतना पानी आया कि आप सोच भी नहीं सकते। कोटदू सिटी के रोड, गलियाँ, महल्ले, लोगों के घरों के अंदर इतना पानी था जैसे लगता है सैलाब आ गया। हालांकि वो सैलाब नहीं था, ये बारिश है। नूरशाह चौक के लाइव मनाजिर आपको चेक करा रहे हैं। इसके अंदर ये नूरशाह चौक का रोड है जो पानी से भरा हुआ है। आज सुबह की वीडियो है जो आपको दिखाई जा रही है। नूरशाह चौक की गली मोहल्लों के मामलात भी आपको दिखा देते हैं। ये गलियां शुरू हो गई हैं। ये गलियों के अंदर इतना पानी है कि बंदों को यहाँ से गुजरने में बहुत मुश्किल पेश आ रही है। लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करें, वीडियो को शेयर करें ताकि लोग भी दुआओं के अंदर हिस्सा ले सकें। वस्सलाम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।